हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक राजरीस एकेडमी। आज की वीडियो मैं किसी की डिमांड पर बना रहा हूं, तो पहले आपको दिखा देता हूं किसकी डिमांड पर है। देख सकते हैं, कुंती मनीष। इनने बोला है कि इनके मोबाइल में लोकल सेटिंग का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो इसलिए मैं आपको बताऊंगा कि लोकल सेटिंग का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो फिर कैसे रिंगटोन सेट करें अपने मोबाइल में अपनी मनपसंद। तो सबसे पहले आपको दिखा दूँ क्यों नहीं आ रहा लोकल सेटिंग का ऑप्शन। मैं यहाँ जाता हूँ साउंड एंड वाइब्रेशन पे, फ़ोन रिंगटोन और ऑल रिंगटोन। सीधे देखो, ये इस ऐप में यहाँ खुल रहा है। इस पर क्या है, अपन अपनी मनपसंद रिंगटोन नहीं लगा पा रहे हैं यहाँ से। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सिंपल ट्रिक बताऊँगा आपको। आप अपने मोबाइल की म्यूज़िक एप्लीकेशन में जाएँ। आपके मोबाइल में म्यूज़िक का एप्लीकेशन आया होगा, उस पर आइए। मेरे में ये आया है, इस पर चले जाएँ, स्किप कर दें। तो आपको अपनी मनपसंद रिंगटोन सेट करनी है, आपके मोबाइल में सेव है वही करनी है। तो माई म्यूज़िक पे जाएं। माई म्यूज़िक पे जाके पहले मैं अपनी आवाज़ कम कर लूँ। आपको दिख रहा है रब हंसता हुआ रखे तुमको, लिखा है। मेरे रिंगटोन तीन गाने हैं, इसमें से रिंगटोन बनानी है। तो मेरे को पहली वाली करना है। तो इसको करने के लिए आपको क्या करना है, इसको सेट करने के लिए रिंगटोन को, तो सबसे पहले ऊपर 3 डॉट का ऑप्शन दिख रहा होगा सबसे ऊपर, इस पर जाना है। 3 डॉट का ऑप्शन में जाने के बाद लिख रहा है रिंगटोन एडिटर, 7वें नंबर पर लिख रहा होगा रिंगटोन एडिटर, इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद आपको जिस लाइन से आपको रिंगटोन सेट करनी हो ट्रिम कर सकते हैं अपना रिंगटोन। तो लिख के आ रहा है सेट एस रिंगटोन, तो रिंगटोन को यहाँ से सेट कर सकते हैं। सेट एस कर दिया मैंने, ये आपकी रिंगटोन बिल्कुल सेट हो चुकी है। जिसके मोबाइल में लोकल सेटिंग का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो वो ऐसे रिंगटोन सेट कर सकता है। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैंने किसी की डिमांड पर वीडियो बनाई थी, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो के बारे में समझ में